क्या आपको पता है सेंट्रल अमेरिका के होंडुरास के योरो शहर में हर साल आसमान से मछलियों की बारिश होती है और लोग इसे लूविया डे पेसस यानी मछलियों की बारिश कहते हैं। ये अजीब घटना आमतौर पर मई से जुलाई के बीच बारिश के मौसम में होती है। मछलियों की बारिश की वजह, इससे पहले आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल वाला बटन दबा दीजिए। पानी की सतह पर अधिक दबाव बनने की वजह से नदी और समुद्र में बवंडर उठता है और इससे छोटी और हल्की मछलियां खींचकर ऊपर हवा में चली जाती हैं और तेज हवाओं और बारिश के साथ ये मछलियां ज़मीन पर गिरती हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए।